एवरीवन, दिस इज नेहाश्री और मैं फर्स्ट टाइम ना ट्रेन में ट्रैवल कर रही हूँ. यू कैन सी माय ट्रेन एंड मतलब आई लाइक इट. मेरा फर्स्ट टाइम है लाइफ में कम मेरा फर्स्ट टाइम है लाइफ में ट्रेन एक्सपीरियंस और आई एम सो हैप्पी. मतलब मैं बता नहीं सकती, मुझे बहुत अच्छी फीलिंग्स आ रही है. मैं और मेरी असिस्टेंट हम लोग साथ में ट्रैवल कर रहे हैं और ठीक है. आई लाइक इट. लव यू ऑल. इतना बुरा भी नहीं है ट्रेन का सफर यार. आई लव इट. मैं मतलब मुझे बहुत कंफर्टेबल हूँ मैं. आई लव दिस. और आकांक्षा, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है. फीलिंग बहुत अच्छी आ रही है. सो एंजॉय एंड ओम साई राम.